तुम कल 5 कॉन्टिनेंट्स, तुम 5 प्लैनेट्स और आदित्य तुम 5 हर्ब्स के नाम लिख कर लाना। मुलेठी, अडूसा, तुलसी, पुदीना, हल्दी। अरे तुम्हें ये सब कैसे त्राविसिल। त्राविसिल? त्राविसिल मतलब 14 हर्ब्स। सिर्फ त्राविसिल में है पूरे 14 हर्ब्स, इसीलिए त्राविसिल खांसी को जड़ से मिटाए। जब भी हमारे घर में किसी को खांसी या गले में खराश होती है, मम्मी हमेशा त्राविसिल ही देती है। त्राविसिल हर्बल कफ सिरप। त्राविसिल मतलब 14 हर्ब्स।